हाँ भैया। अरे भैया कहाँ बाटे? अरे भैया अपने कुटिया महान और कहाँ है? हे भैया। हाँ भैया बताओ। हमका वही पार कर दियो। अच्छा भैया आई तहाँ रुका रहा आई तहाँ। हाँ भैया जल्दी आयो। आवत हन भैया आवत हन। आया जी आया मैं जल्दी आया। आया जी आया मैं जल्दी आया। काहे को जल्दी बुलाई रहे हो केवट लाओ नैया। काहे को जल्दी बुलाई रहे हो केवट लाओ नैया। बस आ गई भाई 2 मिनट और रुक जा बस आवत हन। चली जा रही है उम्र धीरे धीरे। चली जा पल पल युवाता बहर धीरे धीरे। पल पल युवाता बहर धीरे धीरे। चली जा रही है उम्र धीरे धीरे। बचपन भी जाए जवानी भी जाए। बचपन भी जाए जवानी भी जाए। बचपन भी जाए जवानी भी जाए। बुढ़ापे का होगा असर धीरे धीरे। बुढ़ापे का होगा। चली जा रही है उम्र धीरे धीरे। चली जा रही है। का भैया बताओ का बात यहाँ है? हे भैया इन्हें दूजने राजकुमार का वही पार उतारे का है। अच्छा भैया ये बताओ के हुए ये दोनों जने? हे भैया ये अयोध्या में अही राजा दशरथ का जान हुआ तो उन्हीं के बड़ा पुत्र राम और उन्हीं की भार्या सीता और उनके छोटे भाई अनुज जिनका नाम है लखन। इन्हीं को उस पार उतारना है भाई। काव कहा भैया ये अयोध्या के राम है? हाँ भैया। और भैया लक्ष्मण? हाँ भाई। तो फिर जवन बिचवा में आवे है वो जरूर सीता माई हुई है फिर? हाँ वही सीता माई भैया। अच्छा भैया यह सब बात यह है का? हाँ भैया। वाह प्रभु वाह। आप हमारे कुटिया में आए हमें यह नहीं पता चला।
बहुत दिन बाद आज मुलाकात भय है प्रभु। सोचत सोचत कई जन्म बीत गा, आज मुलाकात भय है। हम ऐसे उतारब ना, यह का जान लिया। हे केवट भैया, जरा अपनी इस नैया को किनारे लगाओ, जिससे सीता को चढ़ने में कोई परेशानी ना हो। नाही प्रभु नाही, यह तिनक न उतारब। काहे से हम बहुत सुने हन, यह चरण में जादू बाय, यह का जान लिया। सुनता हूँ मैं यह जादू है राजा जी के पद पंकज में, पत्थर में जान डालने की है शक्ति महान चरण में। हे प्रभु, हम बहुत सुने हन, यह आपके चरण में जादू बाय। यह पत्थरे के सिला जौन है मेहरारू बन गए। ई बताओ, हमार नाय अगर मेहरारू बन जाए तो का हुए? हे भैया केवट, मान लो हमें बहुत जरूरी है, कृपया हमें गंगा मैया के उस पार अतिशीघ्र पहुंचा दो। हे प्रभु, हमारी है रोजी रोटी आई, बताओ हम काव करी? अगर यह पत्थरे को हो जाए तो हम कोने दुनिया का जाब। यही प्रतिपाल हूँ सब परिवार, नहीं कछु जानू और कबारू। यही प्रतिपाल हूँ सब परिवार, नहीं कछु जानू और कबारू। हे प्रभु, हमार रोजी रोटी के है एक ठोए जवन है, हमार धंधा बाय। अगर इहो कहूँ गड़बड़ाए गए तो हमार लड़का बच्चा काव खई है और कहाँ का जई है। यही लिए हमें आपके चरण धोए के पड़े, और वह चरण का धो, और वह का धोए के पहले हम पियब तो देखब, अगर हमें कुछ ना हुए तब हम वह पार उतारब। कोमल कमलों का मल धोकर दोनों को निर्मल कर दूंगा। कोमल कोमल कमलों का मल धोकर स्वीकार करो तो अभी कठौता ले आओ। मालिक मालिक
हो तो हम कठौता घर से मंगाएं और यह चरण रज का धो तब वह पार उतारब। हे भैया, अगर आपकी यही इच्छा है तो अतिशीघ्र हमें कुछ भी करके गंगा के उस पार करो, क्योंकि बहुत विलंब हो रहा है। ठीक है प्रभु, बस थोड़ा देर रुको, हम घर से कठौता मंगा लें।